क़यामत के दिन बुलाया जाएगा, बुलाओ भाई मुफ्ती नजीब बड़ा आया फतवे देने वाला, तोलो इसके अमल तोलो, ठीक है। तारिक जमील को बुलाओ बड़ा भारी खतीब बना फिरता है, इसके अमल तोलो। सबसे पहले किस अमल को तोला जाएगा? दोबारा, सबसे पहले किस अमल को तोला जाएगा? वो मेरी तबलीग नहीं, मेरा अल्लाह कहेगा बीवी से क्या सलूक था वो तोलो।